ईपीएफओ एसएससी टाइपिंग टेस्ट के लिए आप सभी का आरकेसी पे नेशनल टेस्ट एजेंसी पूरा इंडिया लेवल पे चल रहा है और ये एक बहुत ही बेहतरीन प्लेटफॉर्म है कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए। तो हम लोग उन सभी बिंदुओं पे बात करेंगे जिसकी आपको आवश्यकता है। ठीक है, तो आगे का जो पॉइंट है उस पर विस्तृत बता रहा हूं, आप कलम पेंसिल लेके बैठ जाइएगा, पॉइंट को नोट कर लीजिएगा। अगर लगता है कि नहीं मुझे कुछ क्लियर नहीं समझ में आ रहा तो आप इस वीडियो को एक दो बार देखिए, ताकि आप अपने आप को जज कर सकें कि हमें इस बिंदु पे क्या करना है, इस पॉइंट पे क्या क्या करना है। क्योंकि एक एक बिंदु को समझना बहुत जरूरी है। टाइपिंग टेस्ट आसान नहीं होता है। सबको लगता है कि हम 10 दिन 5 दिन में कर लेंगे, स्पीड आ जाएगा, तो ऐसा होता नहीं है। स्पीड बनाने में 2-2 3-3 4-4 महीने लग जाते हैं, तब जाके हाथ में स्पीड बनता है। टाइपिंग तो कोई भी 10 से 15 दिन में सीख जाता है, पर सीखना नहीं है ना। यहाँ तो आपको एग्जाम निकालना है। यहाँ पर आपसे, अगर आपका अच्छा है तो आपसे अच्छा करने वाला भी बैठा हुआ है, अगर आपका खराब है तो आपसे नीचे भी खराब करने वाले बैठे हुए हैं। तो आपको क्या कि हर तरीके से रेडी होना है। तो उस तरीके से जो रेडी होना है उसका पॉइंट जो है वो यहाँ सामने है कि ईपीएफओ का टेस्ट अभी क्या एनडीए करवाएगा। एनडीए का 2 मोड है, एक है रिस्ट्रिक्टेड टाइप 1 वर्ड बैक स्पेस पैटर्न, और एक मोड है जो कि 2019 में ईपीएफओ ने करवाया था। उनके पैटर्न में 100% एक्यूरेसी चाहिए। उसमें क्या है कि उनकी स्पीड इंग्लिश में 35 वर्ड पर मिनट की स्पीड चाहिए। इंग्लिश के लिए 1750 स्टॉक्स आपको टाइप करने होंगे। हिंदी में 30 वर्ड पर मिनट का चाहिए, वहां पे 1500 स्टॉक्स आपको टाइप करने होंगे। एनडीए लेगा तो 97% एक्यूरेसी आपको चाहिए। ठीक है, 97% एक्यूरेसी अगर आप कंट्रोल नहीं करेंगे तो आप फेल कर जाएंगे। आपको हर चीज मेंटेन करना कि 1750 स्टॉक्स टच होना ही चाहिए, ग्रॉस आपका 35 बनना ही चाहिए, एक्यूरेसी आपका 97 एंड एबव होना ही चाहिए। इस करने के लिए आपको पूरा मेहनत करना होगा, और वो मेहनत कैसे करेंगे उसके बारे में भी आपको बताऊंगा। ये जो दोनों मोड में टाइपिंग होता है उसके बारे में भी मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे होता है टाइपिंग, आपको अपना बेहतर कैसे करना है। बहुत सारे मेनू हैं हमारे साइट पे, मैंने दे रखा है। कुछ स्टूडेंट मोबाइल में करते हैं, बहुत सारे पास लैपटॉप नहीं है। कुछ स्टूडेंट टैब में करते हैं, कुछ स्टूडेंट अपने डेस्कटॉप पे करते हैं, तो कुछ स्टूडेंट कहीं कैफे वगैरह में जाके करते हैं। मैं तो सलाह देता हूं कि कीबोर्ड बदल बदल कर टेस्ट दीजिए।
एक कीबोर्ड का आदत नहीं लगाना चाहिए, वो आपके लिए प्रॉब्लम करेगा। कम से कम 1 2 3 कीबोर्ड रखिए, कुछ पुराने कीबोर्ड को यूज कीजिए। हर तरीके से हम वो हर प्रयास को करेंगे जिससे कि आपका बेहतर हो सके। दोनों मोड मैंने यहां दे रखा है। प्रीवियस वाले पे भी आपको ट्राई करना है, वन वर्ड बैकस्पेस वाले पे भी ट्राई करना है। हम इस एग्जाम को किसी भी कीमत पे स्किप करने वाले नहीं है कि हमारा टाइपिंग खराब जाए। ठीक है, तो आप जो टेस्ट देते हैं उस टेस्ट को मैं भी देता हूं और कंटिन्यू देता हूं ताकि आपका बेहतर कर सकूं, और हर चीज को सोचता हूं कि किस पॉइंट पे काम करने से आपका क्या अच्छा हो सके। और इसके लिए मैं क्या स्पेशल लाइव टेस्ट भी करवाता हूं। जो एग्जामिनेशन हॉल में जो प्रेशर में सबका नर्वसनेस होता है ना, कि उंगलियां कांपने लगती हैं, उंगलियां खुद ब खुद चलने लगते हैं, तो उसके लिए आरकेसी स्पेशल टेस्ट करवाता है एकदम फिक्स टाइम पे। उस टेस्ट को अगर आप देंगे तो गारंटी है कि आपके घर में बैठ के आपको एग्जाम में दिलवा दूंगा। आपको ऐसा फील होगा कि आप घर में बैठे हुए और एग्जामिनेशन हॉल का प्रेशर आपके अंदर बैठा हुआ है, और उसी प्रेशर को कील करेंगे तो आपका एग्जाम अच्छा होगा। क्योंकि एग्जामिनेशन हॉल में मौका एक बार मिलेगा, मैं आपको बार बार मौका दूंगा कि आप ऐसा फील करिए ताकि जब एग्जामिनेशन हॉल में अंदर घुसिए बैठिए तो आपको डर नहीं लगे। ठीक है, डरते हुए हैं जो कोशिश नहीं करते, जो कोशिश करते वो कभी नहीं डरेंगे। और इसी चीज को खत्म करने के लिए ही मैं ये टेस्ट करवाता हूं। और एक नहीं, एक जमाना था कि मैं सिर्फ CHSL पे ही टाइपिंग करवाता था। आज एक समय है कि इंडिया के लगभग 51 टेस्ट मैं करवा रहा हूं, और मैं अभी आपको लेके चलता हूं लाइव टेस्ट के लिए। ओके, थैंक यू, धन्यवाद। आप यहां से आगे कंटिन्यू सुनिए। सभी स्टूडेंट का आरकेसी पे बहुत बहुत स्वागत है। आज जो ये वीडियो पे जो अभी ये एनालिसिस चल रहा है EPFO SSA के लिए, तो इसके लिए कैसे आपको टेस्ट देना है उसका पहले भी मैं बता चुका हूं, और ये विस्तृत जानकारी दे रहा हूं कि कहां आप टेस्ट देंगे। सबसे पहले आपको क्या गूगल ओपन कर लेना है। गूगल पे आप लिखेंगे EPFO SSA टाइपिंग टेस्ट। ठीक है, तो आप जब इसे लिखेंगे तो आप इसको स्क्रॉल करेंगे, जो सर्च करके ऑप्शन आएगा यहाँ पे देखिए क्लियर लिखा हुआ है आरकेसी नवादा EPFO सोशल सिक्योरिटी असिस्टेंट इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट आरकेसी। इस पर आप क्लिक करेंगे, ये पेज ओपन हो जाएगा। इस पेज पे हमने इंग्लिश और हिंदी के लिए अलग अलग लिंक बना के रखा है। जो इनका इंस्ट्रक्शन है वो आपको यहाँ पे फॉलो हो रहा है कि 35 वर्ड पर मिनट आपको स्पीड चाहिए इंग्लिश में, हिंदी में 30 वर्ड पर मिनट की चाहिए। इनका जो स्पीड कैलकुलेशन का जो बात होगा, ये की डिप्रेशन यानी कि ये स्टॉक्स बेस्ड टेस्ट है। इसमें कोई टेंशन नहीं लेना है कि 350 वर्ड ही होंगे। यहाँ वर्ड फिक्स नहीं होगा, यहाँ स्टॉक्स फिक्स होंगे। ठीक है, तो इसका जो टेस्ट है, इसका जो पैटर्न है, उसको हम लोग देखेंगे और ट्राई करेंगे और अपना बेस्ट बनाएंगे। ठीक है, उसके बाद क्या है कि EPFO जो है पहले भी टेस्ट करवा चुकी है, और उनके जो पिछले साल जो 2019 के में जो एग्ज़ाम हुआ था स्किल टेस्ट का, उसका हमने हूबहू सिम्टम जो उन्होंने फॉलो किया था वो सारा दिया हूँ, और NTA जो करवाएगी उसका भी दिया हूँ। तो मतलब है कि अभी डिपार्टमेंट ने ये क्लियर नहीं किया कि हम कैसे लेंगे, पर NTA जो लेता है वो भी मैंने लिंक दिया है, और जो पिछले साल जो हुआ है वो भी लिंक मैंने दिया हूँ। मैं दोनों पे आपको रेडी करवाऊंगा ताकि आपका बेहतर हो सके। और आरकेसी हमेशा चाहता है स्टूडेंट का बेहतर हो। जितने भी अच्छे तरीका का उपयोग करना होगा हम लोग करेंगे। जो नए स्टूडेंट है वो इस जगह पे रजिस्टर फॉर टेस्ट करके क्लिक करके रजिस्टर कर लेंगे, वहाँ से वो एक्टिवेट हो जाएगा। जो पुराने स्टूडेंट है वो अपना यहाँ पे लॉगिन करेंगे और पासवर्ड देके अपना वो लॉगिन कर लेंगे। ठीक है, यहाँ आप जब पासवर्ड सही देंगे तो ये लॉगिन करवाएगा आपको, गलत रहेगा तो नहीं लॉगिन होगा, इसको ध्यान देना है। और उसी तरीके से आप इसे लॉगिन करेंगे तो आपको ये लॉगिन होगा। जब ये लॉगिन होगा तो ये इस तरीके में दिखेगा। ठीक है, जो आप सारे टेस्ट देंगे वो यहाँ शो करेगा। जो नया टेस्ट आपको देना वो इस जगह आएंगे। EPFO सोशल सिक्योरिटी असिस्टेंट इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट करेंट मंथ, मतलब लाइव टेस्ट अगर आपको देना है तो आपको करेंट मंथ अक्टूबर में दिखेंगे। यहाँ आप क्लिक करेंगे अक्टूबर, आराम से एकदम, कोई पकाने की बात नहीं है। इस जगह सेंस करेंगे, थोड़ी देर में यहाँ पे पैसेज आ जाता है। तो जो भी आज के डेट के पैसेज है वो सबसे ऊपर शो करेगा। जैसे कि यहाँ पे 24 तारीख का ये पैसेज सब आ चुके हैं आज के डेट में। आपको यहाँ पे 5 टेस्ट जा चुका है। पर डे लाइव टेस्ट होता है। इसको आप कोई भी एक सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद इसको स्टार्ट पे क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पर क्या है ना, मैंने बहुत सारे मेनू बना रखा है, क्योंकि स्टूडेंट कोई मोबाइल से करते हैं, कोई लैपटॉप पे करते हैं, कोई टैब पे करते हैं, क्योंकि हर कोई के पास पॉसिबिलिटी नहीं है कि वो लैपटॉप पे ही करें।
बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे भी जो मोबाइल पे करते हैं, तो उसके चलते मुझे क्या यहाँ पे बहुत सारे मेनू बनाना पड़ा कि जो स्टूडेंट मोबाइल पे करना चाहते हैं वो मोबाइल बेस्ड ओपन करेंगे, जो लैपटॉप पे हैं वो लैपटॉप बेस्ड करेंगे। मैंने यहाँ लिख रखा है स्किल टेस्ट फॉर ईपीएफओ एसएससी टेस्ट फॉर योर बेस्ट फर्स्ट लिंक एंड फिफ्थ लिंक। पहला लिंक ये है, फिर दूसरा, तीसरा, चौथा, पाँचवा ये है। ये प्रीवियस वाला है जो 2019 में ऑलरेडी हुआ है। ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है कि एक भी गलत की डिप्रेशन आपसे ये नहीं लेगा। ये है कि आपका वन वर्ड बैक स्पेस है कि जो स्पेस काम करेगा वो वन वर्ड बैक स्पेस पर काम करेगा। तो मैंने ये दोनों मेनू दे के रखा है, एक वन वर्ड बैक स्पेस, एक ये है। मैं आपको एक छोटा सा डेमो दिखाता हूँ कि कैसे काम करता है। कि ये आपका यहाँ पे प्रेजेंट इंडिया स्कीम है, इसको आप थोड़ा सा नीचे करेंगे और यहाँ पे मेनू सामने आ जाएगा। तो जो ऊपर है वही आप अगर दबाएंगे तो वो टाइप होगा, अदरवाइज जैसे मैं अभी कुछ भी करूँ नहीं टाइप होगा। पर अगर मैं पी दबाऊंगा तो वो लेगा RESENT कॉमा इंडिया स्कीम। मतलब ये तरीका है। अगर आपका सभी एक एक कैरेक्टर का खेला है, अगर एक भी कैरेक्टर गलत होगा ये आपसे टाइपिंग नहीं लेगा। ये पिछले बार हो चुका है। एक भी की गलत करेंगे ये नहीं लेगा, ठीक है। इसको जब आप पूरा टाइप कर लेंगे, यहाँ पे ये मैनुअल स्क्रॉल करके आपको नीचे तक आना है और यहाँ देर तक करेंगे, ठीक है। आपको 70 से 50 स्टॉक्स एनी हाउ टच करना है, तभी आपका ये काम बनेगा। ये मैंने आपको दिखा दिया कि एक भी की स्टॉक्स ये गलत नहीं लेगा, मतलब कि आपसे वर्ड गलत टाइप होंगे ही नहीं। ये 2019 में हुआ है और इसमें 100% एक्यूरेसी चाहिए, क्योंकि 100% एक्यूरेसी आएगा भी, एकदम क्लियर है, इसमें कोई तरह का डाउट नहीं है। आप इसको सबमिट करेंगे तो ये यहाँ पे रिजल्ट दिखाएगा 30 सेकंड के लिए, ठीक है। 30 सेकंड के लिए दिखेगा, इसमें गलती होना ही नहीं है। 100% एक्यूरेसी लेके चलता है, ठीक है। एक्यूरेसी 100% रहेगा। ये 30 सेकंड के लिए रिजल्ट आपको दिखेगा। 30 सेकंड के बाद ये ऑटोमेटिक यहाँ से हटता है। तो इसी में क्या है, बहुत से स्टूडेंट तुरंत बैक कर देते हैं। तुरंत बैक नहीं करना है, ये सिस्टम ऑटो बैक करेगा। अगर ऑटो बैक करेगा तो रिजल्ट स्टोर होगा। आप अगर पहले बैक कर दोगे तो रिजल्ट स्टोर नहीं हो पाएगा। फिर बाद में वही स्टूडेंट बोलते हैं सर मेरा तो रिजल्ट ही स्टोर नहीं हो रहा है। तो इस चीज को ध्यान देना है कि 30 सेकंड के लिए आप इसको देखिए, समझिए। उसके बाद लगता है कि मुझे ज्यादा देखना है तो ये सारे रिजल्ट यहाँ स्टोर होते हैं। इसे आप क्लिक करके आप आएंगे, ठीक है। जब तक आप उसका मेन क्राइटेरिया पे सारा चीज को फॉलो नहीं करेंगे, 70 से 50 स्टॉक्स, 35 का स्पीड, एक्यूरेसी 100, तो यहाँ पे पास दिखाएगा। 97% मैंने दिया है क्योंकि अब एनटीए इसमें आ रही है, तो एनटीए जब लेगा तो वो 97% तक देगा, अलाउ करेगा, उससे ऊपर वो नहीं करेगा। क्योंकि अभी सुप्रीम कोर्ट वगैरह जहां भी टेस्ट हुआ था सब जगह वो 97% एंड एबव पे लेके गए। तो आपको इसको देखना है, जो आप स्टॉक्स टाइप करेंगे यही आपका मेन रिजल्ट है, इसी पे आपका सारा चीज फॉलो होगा। और हमेशा सीओ परफॉर्मेंस देखना है। इस पर जब आप क्लिक करेंगे व्यू रिजल्ट पे, तो जो आपने टेस्ट दिया है वो यहाँ शो करेगा, ठीक। मैंने यहाँ एक लिख के रखा है कि अगर ऐसा मिस्टेक है कि रेड विद ग्रीन, ये टाइपिंग मिस्टेक, एनी स्किप वर्ड वो आपको रेड कलर में शो करेंगे। फिर एनी एडिशनल वर्ड अगर आप टाइप करेंगे तो वो रेड में टाइप होगा, ठीक है। तो आपको क्या है, प्रयास ये करना है कि एनी हाउ 70 से 50 स्टॉक टच करना है, तभी आपका काम बनेगा। और ये एक वन वर्ड बैक स्पेस वाला है, वो भी मैंने मेनू बना के आपको दिखाया था। आपको जो मैंने बता दिया कि तरीका यही है, उसी तरीके में दोनों पे करना है, एक वन वर्ड वाला और एक ये। तो अपना बेहतर करने के लिए आप इसको दीजिए। लाइव टेस्ट भी होता है, उसको भी देना है। कोई भी कंफ्यूजन होगा टेलीग्राम ग्रुप में आप जुड़ करके उसका सॉल्यूशन पूछिएगा, मैं आपको समझाऊंगा, बताऊंगा। और अपना बेहतर करने के लिए आपको ये देना है टेस्ट, और स्पेशल टेस्ट तो जरूर दीजिए ताकि आपका अच्छा हो सके। इसी के साथ इस वीडियो को मैं यहीं पर एंड करता हूँ। कोई भी परेशानी होगी आप निसंकोच हमसे संपर्क करेंगे। हमारा ये साइट है rkcinevada.online। जो नए स्टूडेंट होंगे वो यहाँ पे रजिस्टर करेंगे। रजिस्टर करने के बाद आपका यहाँ पे बाई टेस्ट का ऑप्शन है। जो प्लान आपको लेना है मिनिमम टू मैक्सिमम, हर प्लान में हर टेस्ट ओपन होंगे। जब आपका प्लान बाई हो जाएगा, आईडी एक्टिवेट हो जाएगा, फिर आप एक यहाँ से भी सारा लिंक में जा सकते हैं, ठीक है। बहुत तो स्टूडेंट इसमें थोड़ा सा कंफ्यूज होते हैं, तो मैंने एक लिंक यहाँ भी रखा, क्लिक हियर टू सी ऑल एग्जाम लिंक। इस पर जब आप क्लिक करेंगे ये सारे पेज को ओपन कराएगा। सारा लिंक यहाँ पे है। जो इस टेस्ट का आपको लिंक खोलना है आप यहाँ से खोल सकते हैं। ईपीएफओ के लिए यहाँ पे पड़ा हुआ है, यहाँ से भी आप क्लिक करेंगे तब भी ईपीएफओ का खुल जाएगा। सारे इंस्ट्रक्शन को फॉलो करके अपना बेस्ट कीजिएगा। कोई भी तरह का डाउट होगा मुझको मैसेज कीजिएगा, और इस वीडियो को अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए ताकि आपका भी अच्छा हो, उनका भी अच्छा हो। और अपना अच्छा करने के लिए अपना बेस्ट देना है। टेलीग्राम ग्रुप में जो रिजल्ट देता हूँ उसमें पीडीएफ होते हैं, उस पीडीएफ में
दूसरे स्टूडेंट के भी रिजल्ट हैं और आपके भी हैं। आपको एनालिसिस करना है अपने परफॉर्मेंस को अगले स्टूडेंट से, और टारगेट लीजिए अगले स्टूडेंट का कि मुझे उससे बढ़िया करना है। इसको कंपटीशन भावना में देखिएगा तो आपका बहुत अच्छा होगा। इसी के साथ इस वीडियो को मैं एंड करता हूँ। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम RKC नवादा। एक्सेलेंस टाइपिंग फॉर यू।